ये दोस्तों आज हम बनाएंगे ये फ़िलिप्स का बहुत पहले का डीवीडी एम्पलीफायर है। इसको हम ब्लूटूथ में कन्वर्ट करेंगे। इसमें हम ब्लूटूथ इंस्टॉल करेंगे। आप देख सकते हो ये ऑन है, लेकिन इसमें ब्लूटूथ वगैरह नहीं दिया है। इसमें ऑक्स का ऑप्शन दिया है, लेकिन वो वायर लगा के आजकल कौन चलाता है। आप वीडियो में बने रहिए। आप देख सकते हैं हम कैसे इसको इंस्टॉल। ये उसके स्पीकर हैं, जो भी स्पीकर बहुत अच्छी क्वालिटी के हैं, जिसमें ट्विटर वगैरह सब लगे हुए हैं और बहुत अच्छा साउंड ये लोग ये देते हैं। ठीक है दोस्तों, बने रहिए वीडियो में। देखते हैं इसको आज हम कैसे हम इसमें ब्लूटूथ इंस्टॉल करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसको हम पहले साइड कर लेते हैं। इसको साइड करके फिर देखेंगे। और देखो दोस्तों, अब इसको हम खोलेंगे और इसको पूरा एक्चुअली हमने दोस्तों स्क्रू पहले से ही खोल लिया है। स्क्रू खोल के अभी हम इसको हटा देंगे। खोला है पहले से ही, अभी देख सकते हो दोस्तों निकाला है। और इसको आप बैक में दिखाएंगे इसमें क्या क्या सीन दिया है दोस्तों। देख सकते हो दोस्तों, इसमें ऑक्स की जगह इधर है। ठीक है दोस्तों, इसमें कहीं ब्लूटूथ का ऑप्शन नहीं दिया है, लेकिन इसमें हम ब्लूटूथ इंस्टॉल करेंगे। देख सकते हो दोस्तों, ये पुराना बहुत महंगा था। जब ये नया नया निकला था, इसमें 3 DVD लगती हैं। और इसमें देख सकते हैं दोस्तों, सबसे बेहतरीन चीज़ ये है, सबसे बेहतरीन चीज़ इसमें 2 CD कैसेट लगती थी, जो पहले की कैसेट थी दोस्तों। देख सकते हो दोस्तों, और फुल्ली ऑटोमेटिक था। देख सकते हो दोस्तों, देख सकते हो दोस्तों। अब दोस्तों इसको हम क्या करेंगे, ये ऑडियो किट है दोस्तों, और इसमें हम ब्लूटूथ इंस्टॉल करेंगे ताकि ये हमारा ब्लूटूथ से बजे, वायरलेस बन जाए, वायरलेस ब्लूटूथ बन जाए। और इसमें हम ये एक डिवाइस है ब्लूटूथ की दोस्तों, ये छोटी सी डिवाइस है, इसको हम इंस्टॉल करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों इस डिवाइस को, देख सकते हो दोस्तों, ये डिवाइस है, छोटी सी ब्लूटूथ डिवाइस है। इसको हम 5 एम्पियर देके इसको चालू करके इसी में इंस्टॉल करेंगे। और दोस्तों आप वीडियो में बने रहिए तो देखिए हम कैसे इसको इंस्टॉल करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब वीडियो को मैं मल्टीमीटर को बजर पर सेट कर लूँगा और हम चेक करेंगे कि इसमें इसकी सप्लाई ऑक्स वायर की कहाँ दे रहा है। ठीक है दोस्तों, आप वीडियो में बने रहिए। देख सकते हैं मैं कैसे चेक करूँ, आप भी घर पे चेक करके इजी आप बना सकते हो दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारी पहली प्लस की सप्लाई मिल गई है। ठीक है, हमारा ब्रजर वो कंटिन्यूटी चालू हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी प्लस की सप्लाई है। हमारा ग्राउंड देखना है दोस्तों, ग्राउंड कहाँ है। ठीक है दोस्तों, हम वो भी चेक कर लेंगे ग्राउंड कहाँ है। एक बार ग्राउंड भी चेक कर लेंगे, उसके बाद हम इसको बना सकते हैं ईजी। देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा ग्राउंड है। यहाँ दिखाओ भाई, इस बगल दिखाओ, रुको हमारे ऑडियंस को दिखाया जाए। ऐसा कर लिया कर क्लियरिटी आएगी। ठीक है दोस्तों, अब हम इसको यहाँ पे डालेंगे अंदर ये प्लस के लिए, और इसको हम पहले चेक करेंगे दोस्तों। देख सकते हैं ये हमारा प्लस है, जो हमारा मल्टीमीटर भी बता रहा है। मल्टीमीटर दिखाओ दोस्तों को, देखो दोस्तों। ठीक है, अब इसका हम ग्राउंड चेक करेंगे, और हम इसके ग्राउंड भी चेक कर सकते हैं दोस्तों। ग्राउंड ये हमारा, देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा ग्राउंड है। ठीक है दोस्तों, हिला क्यों रहा है, एक जगह रखना। दोस्तों हमारे दूसरा है ऑक्स का ही है, वो भी हम चेक करेंगे दोस्तों, उसकी सप्लाई कहाँ दे रही है। देख सकते हैं दोस्तों, वो भी सप्लाई हमको मिल गई है। तो हमको यहाँ पे ये पता चला है कि ये यहाँ पे जूम करो। ठीक है दोस्तों, ये और ये प्लस है और ये माइनस है दोस्तों। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, और ये हमारा जो ब्लूटूथ किट है, ये हमारा ब्लूटूथ किट है दोस्तों। इसमें देख सकते हो, इसमें दिया है ये ग्राउंड है और ये एम्पियर है। तो यहाँ पे एम्पियर देंगे 5 एम्पियर, यहाँ ग्राउंड देंगे, और यहाँ पे हम ऑडियो का प्लस माइनस और ग्राउंड यहाँ पे सप्लाई देंगे, और ये हमारा ब्लूटूथ चालू हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और इसमें हम इंस्टॉल करेंगे और आपको दिखाएंगे हम कैसे कितनी इजी इंस्टॉल करके आपको ब्लूटूथ बजा के चेक कराएंगे। ठीक है दोस्तों, वीडियो में बने रहिए आप। हम इसको फटाफट इसको वायर से सोल्डिंग कर लेंगे। आप वीडियो में बने रहिए और देखते रहिए दोस्तों हम कैसे कर रहे हैं।
और दोस्तों एक बात, हम इसको अभी इसका 5 एम्पियर इसमें चेक करेंगे कि 5 एम्पियर कहाँ से आ रहा है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो हम इसमें देखते हैं। हम डायरेक्ट एम्पलीफायर को चालू कर लेंगे। एम्पलीफायर को हम चालू कर लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा चालू हो गया है। देख सकते हो दोस्तों, ये चालू हो गया। हम इसको 5 एम्पियर चेक करेंगे। तो 5 एम्पियर के लिए आप मल्टीमीटर दिखाओ, इस पर हम सेट करेंगे और हम 5 एम्पियर चेक करेंगे कहाँ आ रहा है 5 एम्पियर। यहाँ दिखाइए अभी हमारे ऑडियंस को। ठीक है, तो हम एक ग्राउंड पे लगा देंगे ये, ताकि हमको ग्राउंड मिलता रहे हर जगह। और 5 एम्पियर के लिए हम चेक करेंगे दोस्तों, 5 एम्पियर हमारा कहाँ आ रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, हमारा 5 एम्पियर बहुत इजी मिल गया है। मल्टीमीटर दिखाओ। देख सकते हैं दोस्तों, ये मिल गया हमको 5 एम्पियर। और भी चेक कर सकते हैं दोस्तों हमको और कहाँ मिल रहा है 5 एम्पियर। ब्लूटूथ को 5 एम्पियर से सप्लाई देनी है, उससे ज़्यादा देंगे एम्पियर से सप्लाई तो ब्लूटूथ हमारा शॉर्ट हो जाएगा दोस्तों। देख सकते हो तो ये 9 से 10 एम्पियर जा रहा है, लेकिन इतनी सप्लाई में ये उड़ जाएगा हमारा ब्लूटूथ। हमको सप्लाई यहीं से देनी है, और यहाँ सप्लाई दे देंगे तो हमारा ब्लूटूथ चालू हो जाएगा दोस्तों। चलेगा, थोड़ा नज़दीक रहे, दूर रहे चल जाएगा। देखिए दोस्तों, मैंने इसको बराबर सोल्डिंग कर लिया है। ठीक है, और देख सकते हैं दोस्तों, ये जो वॉट लिखा है 20 वॉट होता है, और इसको मैंने इसमें लगाया है पावर सप्लाई में। ये ग्राउंड है। ठीक है दोस्तों, ये ग्राउंड को मैंने ग्राउंड पे लगाया है। आप देख सकते हो मैं कैसे सोल्डिंग किया हूँ। और इस साइड जो ऑक्स की सप्लाई मैंने प्रॉपर सप्लाई दी है। ठीक है दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। और देखिए, मैं इसको अभी डायरेक्ट मदरबोर्ड पे इसकी सप्लाई दूंगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा ग्राउंड है, तो मैं इसको ग्राउंड पे ही लगाऊंगा। ठीक है दोस्तों, और एक चीज़ ध्यान दें, इसको चालू पे नहीं करना है, नहीं तो ये आपका बंद हो सकता है, उड़ सकता है। ठीक है दोस्तों, और ये हमारा येलो ग्राउंड है, तो हम इसको नहीं, हमारा एक्चुअली दोस्तों मिस्टेक हो गई, हमारा येलो ग्राउंड था, हम इसको येलो को ग्राउंड में देंगे और इसको दो को सप्लाई में डाल देंगे। ठीक है दोस्तों, और ये तीसरा भी जैसा कि हम लोगों ने मल्टीमीटर से चेक किया था पहले, वैसा ही करेंगे। और ये बहुत इजी तरीके से हो जाता है दोस्तों। वीडियो में बने रहिए। हमने इसकी साउंड को अभी अटैच कर लिया है, देख सकते हैं साउंड है, और इसका कनेक्शन हमने इसका यहाँ से दिया था कनेक्शन। ठीक है दोस्तों, हमने कर लिया कनेक्शन। अब इसको हम चालू करेंगे, चालू करके एक बार देखेंगे ये हमारा सक्सेस हुआ कि नहीं। ठीक है दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। अब इसको हम चालू करते हैं। ये हमारा चालू हो गया। ये भी सीडी मोड है, पहले इसको ऑक्स मोड करेंगे। ठीक है दोस्तों, आपको मोड करना। अब इसको हम देखते हैं। अब इसको हम सर्च करेंगे ब्लूटूथ से। ठीक है दोस्तों, अब ब्लूटूथ से हम इसको सर्च करेंगे कि हमारा सर्च आ रहा है कि नहीं। ठीक है दोस्तों, ब्लूटूथ हमारा ऑन हुआ है कि नहीं हुआ है। दोस्तों, इसका ब्लूटूथ का नाम तो मुझे भी नहीं पता है, क्या नाम रहेगा। ट्राई करते हैं कनेक्ट करके, कौन सा कनेक्ट होता है, क्योंकि ब्लूटूथ में लाइट वगैरह तो नहीं आती है जिससे हमको पता चल जाए कि यही पैर हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों देख सकते हो, ये हमारा सक्सेसफुल हो गया है, हमने बनाया है और इसमें ब्लूटूथ ड्राइवर इंस्टॉल किया है और हमारे सक्सेसफुल हो गया। हमने आवाज़ भी आपको चेक कराया। थैंक यू दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।